Hare Nama Eva Kevalam Kalo Nasteva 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 Gatiranyata Hare Nama Hare Nama Eva Kevalam Kalo Nasteva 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 Gatiranyata एंड वेलकम टू अवर टुडेज सेशन। आज का भगवद गीता का जो सेशन है, ऑनलाइन सेशन, इसमें आप सभी का स्वागत है। आज हम लोग देख रहे हैं तीसरा अध्याय, थर्ड चैप्टर का थर्ड श्लोक। तो जैसा हम लोग हमेशा करते हैं, स्टार्ट करने के पहले हम लोग प्रेयर्स कर लेते हैं। नमो विष्णु पादाय कृष्ण प्रेष्ठाय भूतले श्रीमते भक्ति वेदांत स्वामी निति नामिने नमस्ते सारस्वते देवे गौरवाणी प्रचारिणे निर्विशेष शून्यवादी पाश्चात्य देश तारिणे जय श्री कृष्ण चैतन्य प्रभु नित्यानंद श्री अद्वैत गदाधर श्रीवा साधि गौर भक्त वृंद हरे कृष्ण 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 हरे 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 राम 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 हरे हरे। नाना शास्त्र विचारिणे कनिपुण षट धर्म संस्थापक लोकानाम हितकारिणे त्रिभुवन मन्य शरण्य कर श्री राधा कृष्ण पदारविंद भजनानंदे नमत्तालुक वंदे रूप सनातन भगजगु श्री जीव गोपालक सर्वस्य चाहम हृदि सम्यगिष्टो मत्तः स्मृति ज्ञानम अपोहनम च वेदेश्च सर्वे अहमेव विद्यो वेदांतकृत वेद विदेह चाहम मुखम करोति वाचालम पंगुम लंगायते गिरिं वित्कृपातमहं वंदे श्री गुरुदिनतारिणं परमानंद माधवं श्री चैतन्येश्वरम। हरे कृष्णा। ठीक है, तो मैं श्लोक का शेयर करता हूँ। उसके पहले जैसे हम लोग हमेशा करते हैं, विल डू रिकैप। जैसे सम पीपल वर नॉट देयर, जैसे अनुष्का नहीं थी तो शी विल गेट अ लिंक, और लास्ट वीक हमने मिस भी किया था बिकॉज आई वाज नॉट वेल, तो एक लिंक मिल जाएगा कि आज हम लोग क्या करने वाले। सो डस एनीबॉडी रिमेम्बर व्हाट वी हैव डन लास्ट वीक? आई थिंक आशीष प्रभु भी नहीं थे। हरे कृष्णा प्रभु जी, आई कैन ट्राई। यस माता जी प्लीज। हरे कृष्णा, वी स्टार्टेड विद चैप्टर 3 एंड वी वर यू नो वी डिड 3.1 एंड 3.2। हियर द टॉपिक इटसेल्फ इज कर्म योगा। इट स्टार्ट्स विद अर्जुनास क्वेश्चन। ही रिफर्स टू कृष्णा बोथ एज जनार्दना एंड केशवा. Okay, and there is a reason why he's referring to Krishna using these two terms. Janardana means jan ka palan karne wala, and dusra Keshava means he is Brahma, Shiva and Vishnu all in one. There are other meanings also, but in this context the point is you are the controller of everything. So having addressed him that way, Arjuna then goes on to say, why are you making me engage in this ghastly work or gory work? That is, why are you asking me to go ahead and kill my relatives, my grandfather, my guru? Arjuna's question is again based on what Krishna had mentioned in 2.49. There Krishna says, stay away from bad karma. Now, what happens is, Arjuna has now also taken Krishna as his guru and asking him question. Because here the question is also about buddhi or intelligence. And Krishna has actually used buddhi or intelligence 8 to 9 times. That is why for Arjuna the question is, an intelligent person who is using his buddhi will not go and kill his relatives. So he's kind of confused as to what should be done in this instance. So
Now, you also gave an example of a policeman, you know, with a criminal mentality is not going to help people. In the same way, if a person doesn't have a proper training, and let's say he just goes to the jungle to practice a Krishna consciousness, he will be pulled in by a sense gratification. So the confusion that's demonstrated here is also for us to understand that Krishna consciousness is not inertia. We have to have proper training. It has to be understood properly before we engage in whatever task that we are supposed to engage. So in 3.2, what Arjuna's asking Krishna is, now you tell me, he's expressed his confusion now. And he says that, now you tell me decisively, which one is the best? How can I do both? So use my buddhi and still, kill my relatives. So he's asking Krishna, and he's taking Krishna as his guru. So I think there is a transition also from the way that he was looking at Krishna first as a friend and now as a guru. Hare Krishna, Prabhuji. Yeah, thank you. Thank you very much, Vaiji Mataji. This is what we had done last week. We just recapped ताकि हम लोग को आज जो करने वाले हैं उसका लिंक मिले हम लोगों को, and those who are not present, they will come to know what is going to happen today and what had happened in the past week. So thank you very much, Vaiji Mataji. तो हम लोग देखते हैं आज का पहला श्लोक. See chapter 3, shloka number 3. I'll just share for you all. Yeah. I hope you can see my screen. Yes, Prabhuji, it's visible. Okay. So, third chapter, shloka number 3. I will chant, and if somebody wants, can repeat after me. Shri Bhagavan Uvacha. Shri Bhagavan Uvacha. लोकेस्मिन् द्विविधा निष्ठा लोकेस्मिन् द्विविधा निष्ठा पुरा प्रोक्ता मया नग पुरा प्रोक्ता मया नग ज्ञान योगेन सांख्यानां ज्ञान योगेन सांख्यानां कर्मयोगेन योगिनां कर्मयोगेन योगिनां. I will chant once more. श्री भगवान उवाच लोकेस्मिन् द्विविधा निष्ठा पुरा प्रोक्ता मया नघ ज्ञानयोगेन सांख्यानां कर्मयोगेन योगिनां. This is a translation and purport by His Divine Grace of the Vedanta Swami Prabhupada, Jai Shri Prabhupada. Translation: the Supreme Personality of Godhead said, O sinless Arjuna, I have already explained that there are two classes of men who try to realize the Self. Some are inclined to understand it by empirical, philosophical speculation, and others by devotional service. यहाँ पे भगवान जो हैं जो अर्जुन ने तीसरे अध्याय में जो उनका प्रश्न स्टार्ट किया था कि प्लीज टेल मी समथिंग डिसाइसिवली, यू आर सेइंग बुद्धि योग भी यूज करना है और आप भी कह रहे हो मुझे युद्ध भी करना है, तो व्हाट शुड आई डू, इज कंफ्यूज्ड. तो उसका सोचना ये है, वो ये सोच रहा है कि बुद्धि योग यानी मुझे सिर्फ बैठा रहना है, आई डोंट हैव टू गो टू हिमालयस, तपस्या करना है, ध्यान करना है. एंड सिमिलरली ही कृष्णा सिंह ने तुम्हें युद्ध करना है, तस्मा उत्तिष्ठ कौंतेय, वो बोल रहे हैं कि युद्ध करो, खड़े हो जाओ, युद्ध करो. तो अर्जुन यहाँ पे भी कंफ्यूज हो गया कि मैं क्या करूँ, बुद्धि योग यूज करो या युद्ध करो. वाई आर यू गिविंग दिस इक्विवोकल, जैसे सेकेंड श्लोक में अर्जुन बोलता है कि ये साम्य ना, मतलब जो दो इंस्ट्रक्शन है जो कॉन्ट्रडिक्टरी है, बोल रहे तुम शांत भी बैठो और युद्ध भी करो. That is his perception. तो यहाँ पे वो जो doubt है अर्जुन का, that he started to clarify. Now, जैसे पहले हमने कई बार देखा है कि श्री भगवान उवाच, हम लोग सेकंड चैप्टर में देखा, तो जब भी संजय बोलता है तो संजय उवाच, जब धृतराष्ट्र बोलता है तो धृतराष्ट्र उवाच, फिर अर्जुन बोलते हैं तो अर्जुन उवाच.
लेकिन जब भगवान कृष्ण बोलते हैं तो कृष्ण वाच नहीं बोलते, श्री भगवान वाच, डायरेक्ट भगवान जो है उनको रिफर किया गया है। तो भगवान इज दैट पोजिशन, भगवान इज गिवन टू कृष्ण। तो भगवान वी हैव सीन दिस बट जस्ट आई एम ब्रशिंग इट अप कि कृष्णा, व्हाई कृष्णा इज गिवन एज द पोजिशन ऑफ भगवान, बिकॉज ही इज सुप्रीम एंड ही इज नोन, ही इज द सुप्रीम पर्सनैलिटी ऑफ गॉड। एंड तो बहुत से लोग कंफ्यूज रहते हैं कि अरे यार कौन भगवान है, ब्रह्मा जी हैं, शिव जी है, विष्णु है, कौन है। तो यहाँ पे हम लोग को भगवद गीता से वी गेट ए क्लियर इंडिकेशन कि भगवान एक ही है एंड दैट इज लॉर्ड कृष्णा। जैसे दूसरे लोगों में बोलते हैं हमारा तो एक ही अल्लाह है, हमारा तो एक ही गॉड है, तुम्हारा इतने 33 कोटि क्यों है, तो दैट इज ऑल रॉन्ग इंटरप्रिटेशन। वी ऑल्सो, भगवान इज ऑलवेज वन, देयर कैनॉट बी लाइक प्रेसिडेंट, कैनॉट बी 3-4 प्रेसिडेंट, इवन दो भी नहीं हो सकते, इट इज ओनली वन। वैसे ही भगवान इज ऑलवेज वन and that is Lord Krishna, which is clearly indicated from this Bhagavad Gita, which is written by Vyasdev, which was spoken by Vyasdev, Vyasdev ji ne usko bola tha and Ganpati ji ne unko likha tha, that you all know that story, Ganpati ji. So Ganpati was very intelligent and he had understood the shloka and he has written. So he never said no, sorry Vyasdev ji, I have a question. What you are saying is wrong. My father, Lord Shiva, is greatest, or my mother, Durga, is greatest. No, there was no question at all from anybody, and that statement. So, जो भगवान कौन है इसका doubt ही हमारे मन से निकल जाना चाहिए from Bhagavad Gita. So everywhere we have seen in Bhagavad Gita, श्री भगवान वाच, श्री कृष्ण वाच भी नहीं है. So we get this message from this first sentence, श्री भगवान वाच. तो अब वो क्या बोल रहे हैं भगवान कृष्ण? लोके अस्मिन द्विविधा निष्ठा, भगवान बोलते हैं कि दो प्रकार के लोग होते हैं, कौन है? ज्ञान योगेना सांख्यानाम, कर्म योगेना योगिनाम, दो प्रकार के लोग होते हैं, वन हु ट्राई टू अंडरस्टैंड बाय एनालिटिकल स्टडी एंड अदर दे ट्राई टू अंडरस्टैंड बाय डिवोशनल सर्विस। तो यहाँ पे जनरली भी देखते हैं पीपल हु गिव स्ट्रेस ऑन स्टडी, कैसे है, क्या है, ये बुक पढ़ो, ये शास्त्र पढ़ो, वो पढ़ो, दैट इज वन वे एंड अदर इज बाय भक्ति। तो यहाँ पे भगवान ये मैसेज दे रहे हैं, देयर आर टू काइंड ऑफ पीपल, वन हु ट्राई टू अंडरस्टैंड बाय एनालिटिकल स्टडी एंड जिसे हमने देखा जो सेकंड चैप्टर है दैट इज फुल एनालिटिकल स्टडी, उसका नाम ही है सांख्य योग। तो भगवान ने सांख्य योग के माध्यम से आत्मा क्या है, भगवान कौन है, हम कौन है, एवरीथिंग वॉज क्लैरिफाइड। सो लॉर्ड इज सेइंग देयर आर टू पाथ्स, ज्ञान योग एंड अदर इज कर्म योग और डिवोशनल सर्विस। तो ये मैसेज हमको इसमें भगवान दे रहे हैं। तो दिस या दिस इज द message what Lord Krishna is giving to Arjuna. And if we see the classification, agar hum log dekhe iska sorry, to jo dono jo marg hain, actually it is not two different ways, jaise acharya log bolte hain ki aisa nahi hai ki agar मुझे वृंदावन जाना है तो एक मैं गुड़गांव से भी जा सकता हूँ, एक यहाँ से भी जा सकता हूँ, दिल्ली से भी। इट इज नॉट टू डिफरेंट वन, इट्स अ रंग ऑफ द सेम लैडर। तो दो जैसे हम लोग देखते हैं लैडर में जो होता है एक एक रंग होता है, यानी उसको क्या बोलते हैं, स्टेप्स होते हैं। तो इट्स अ स्टेप ऑफ द सेम लैडर, इट्स नॉट टू डिफरेंट पाथ, एक ही रास्ता है और उसका अलग अलग लेवल है। तो यहाँ पे जो ज्ञान योग है ये उसका एक स्टेप है, और उसके ऊपर जो कर्म योग है या तो जो भक्ति है वो ऊपर का जो मार्ग है, ये आचार्य लोग हमको बताते हैं। तो वाई इज दैट, बिकॉज दे क्लासिफाई इट एज टू पाथ्स, एक तो ज्ञान योग और एक भक्ति योग या कर्म योग हम लोग बोल सकते हैं। तो ज्ञान योग इस इंडायरेक्ट पाथ,
मतलब उसमें भी है, बट वी हैव टू स्टडी अ लॉट, उसमें बहुत सा हम लोगों को स्टडी करना पड़ेगा। लेकिन भक्ति में क्या है, हमको सिर्फ जो भी कार्य कर रहे हैं हम लोग भगवान के लिए करेंगे, हम लोग आइदर ईटिंग स्लीपिंग और वट एवर एक्टिविटी वी आर डूइंग इट फॉर द लॉर्ड। बट इन ज्ञान योग वी हैव टू डू इट ऑन आवर सेल्फ। जैसे बोलते हैं भक्ति के दो मार्ग होते हैं, टेक्निकल नेम इज आरोह पंथ एंड अवरोह पंथ। तो आरोही आरोह पंथ मीन्स टू गो अप एंड अवरोह पंथ इज नॉलेज कमिंग फ्रॉम अप टू डाउन। सो इन आरोह पंथ दैट इज स्लाइटली डिफिकल्ट बिकॉज ऑन योर क्या बोलते हैं हमारी योग्यता पे हम लोग को वो करना है। आई हैव टू डू दिस, आई हैव टू डू दैट, सब मतलब जो है अच्छे से नियमों का पालन करना है, रूल्स एंड रेगुलेशंस का पालन करना है, रिचुअल्स का पालन करना है। बट इन भक्ति योग आई हैव टू कम्प्लीटली डिपेंड ऑन लॉर्ड, भगवान मैं आपके ऊपर आश्रित हूँ, यू डू। तो वो ऑटोमेटिकली जो है भगवान अपना कृपा करते हैं और वो हम लोग को जो है इस भक्ति के मार्ग में हम लोग, एंड वी सी कई संत हैं हमारे पूरे इंडिया में, चाहे मतलब आप महाराष्ट्र में ले लो या गुजरात में ले लो या साउथ में ले लो, दे वर जस्ट डूइंग देयर नॉर्मल कोर्स ऑफ देयर हार्ट, जो भी घर के कार्य वो कर किया करते, एंड लॉर्ड हैड हेल्प देम इन एवरी वे। बट ज्ञान में क्या है, उसको पूरा समझना है, पूरा शास्त्र स्टडी करना है, वेद स्टडी करना है, ही हैज टू अंडरस्टैंड दैट, एंड फॉर अंडरस्टैंडिंग दैट ही हैज टू अप्रोच समबडी। वो अपने आप नहीं समझ सकता। जैसे प्रभुपाद जी हमेशा एग्जाम्पल देते हैं कि किसी को अगर MBBS करना है तो बुक्स मार्केट में अवेलेबल है, वो खरीद के घर पे बैठ के पढ़ सकता है, बट ऐसे आदमी से कोई ऑपरेशन नहीं कराएगा। कोई बोलेगा भाई मैंने पूरा MBBS का पूरा जो 6 years का जो भी कोर्स है पूरा खत्म किया घर पे बैठ के, मैंने पढ़ा, चलो आ जाओ मैं आपका ऑपरेशन करता हूँ, तो लोग तुरंत भाग जाएंगे, बोले अरे नहीं नहीं बाबा तुम दूर रहो मुझसे। तो देर इज अ प्रॉपर प्रोसेस, यू हैव टू अप्रोच दैट प्रॉपर यूनिवर्सिटी, उस कॉलेज में अप्रोच करना है, दे विल टीच यू, दे विल गिव द नॉलेज क्या करना है, कैसे करना है, फिर ऑपरेट कैसे करना है। और दैट जब पर्सन ही इज ऑथराइज्ड बाय दैट यूनिवर्सिटी, देन ही बिकम्स अ प्रॉपर एक MBBS डॉक्टर बन जाता है। तो ये करना है हम लोगों को। तो ये जो है ज्ञान योग जो है, मतलब वी हैव टू अप्रोच स्पिरिचुअल मास्टर, एक गुरु को अप्रोच करना है और उसके अंडर में सब सीखना है, बिकॉज देर आर मेनी थिंग्स विच आर टोल्ड बट इट इज नॉट क्लियर। तो हम लोग पढ़ते हैं भगवद गीता, एक श्लोक अपन तो अटक जाते हैं, इसका मतलब क्या है, लेकिन जब तक हम लोग उसको प्रभुपाद जी से उसके तात्पर्य से नहीं समझते, या हमारे इतने सारे जो स्वामी हैं, इतने सारे महाराज लोग हैं, व्हेन दे एक्सप्लेन, उनका जो आधे घंटे का एक घंटे का लेक्चर होता है उसमें समझ में आता है अरे ये श्लोक का असली मतलब क्या है, नहीं तो हम लोग अपना मेंटल कंकोक्शन कुछ भी करते हैं। तो ये जो है अवरोह पंथ आरोह पंथ, सो वी हैव टू डिपेंड ऑन द मर्सी ऑफ द लॉर्ड। और इसमें जो है ज्ञान योग में अपना पर्सनल एंडीवर बहुत है, और भक्ति योग में सिर्फ भगवान का कृष्णा का कृपा हम लोग को वेट करना है हम लोगों को। एंड ज्ञान योग में हो सकता है विल बी सक्सेसफुल, वी वॉन्ट बी सक्सेसफुल, देर इज नो गारंटी। लेकिन भक्ति योग में देर इज 100% गारंटी। इट माइट टेक टाइम, थोड़ा डिले हो सकता है, बट यू आर श्योर ऑफ द सक्सेस। तो ये चीज इसमें है, ये हम लोगों को इस थर्ड चैप्टर के थर्ड श्लोक में सीखने मिलता है। तो आई विल टेक वन मोर श्लोक, श्लोक नंबर 4। न कर्माणाम न कर्मणाम अनारंभां, इफ समबडी वांट्स टू चैंट कैन चैंट द श्लोक।
ना कर्मानं अनारंभाहन नैष्कर्म्यं पुरुषोऽश्नुते नैष्कर्मण्यं पुरुषोऽश्नुते न च संन्यासनादेव सिद्धिं समाधिगच्छति ओके तो इसमें अब यहाँ पे क्या मैसेज दे रहे हैं भगवान हम लोग देखते हैं रीड ट्रांसलेशन एंड परपट कि यहाँ पे क्या कह रहे हैं भगवान नॉट मियरली बाय एब्स्टेनिंग फ्रॉम वर्क कैन वन अचीव फ्रीडम फ्रॉम रिएक्शन नॉर बाय रिनंसिएशन अलोन कैन वन अटेन परफेक्शन तो यहाँ पे भगवान क्या कह रहे हैं जस्ट कोई ये सोच ले अरे कर्म मैं करूँगा या नहीं तो मैं ऑटोमेटिकली मुक्त हो जाऊँगा ऐसा नहीं है मतलब क्या होता है कि आदमी कर्म क्यों नहीं करना चाहता मुझे पता है मैं कोई कर्म करूँगा तो आइदर आई विल गेट गुड रिएक्शन और आई विल गेट बैड रिएक्शन तो कोई ये सोच ले अरे मैं कर्म करता ही नहीं हूँ तो दैट विल बी फाइन मतलब आई विल बी फ्री तो भगवान बोलते हैं नहीं ऐसा नहीं होगा नॉट फ्रॉम एब्सटेनिंग ऑफ फ्रॉम वर्क वन कैन अचीव फ्रीडम आप जो है आपको निष्कर्म जो है निष्कर्म नहीं लगता आपको ऐसा नहीं कि आप कर्म नहीं करोगे तो आपको कोई कर्म नहीं लगेगा और फिर कहते हैं न च संन्यासनादेव नॉर बाय रिनंसिएशन अलोन कोई ये सोचते मैं सब छोड़ के मैं संन्यास ले लेता हूँ तो भी मैं कर्म से मुक्त हो जाता हूँ ये भी नहीं हो सकता तो यहाँ पे भगवान जो है ये बोल सकते हैं कि उसका डाउट और फदर और डीप में जाके क्लेरिफाई कर रहे हैं ऐसा मत सोचो कि तुम युद्ध नहीं करोगे तो मैं कर्म से मुक्त हो जाऊंगा और जैसे तुम सोच रहे हो कि मैं हिमालय में चला जाता हूँ मैं जंगल में चला जाता हूँ मैं युद्ध नहीं करूँगा तो संन्यास ले लेता हूँ मैं तो भी मुझे कर्म नहीं लेगा नो दैट इज नॉट पॉसिबल क्योंकि वाई सेइंग सो बिकॉज भगवान कृष्ण अर्जुन को जानते हैं और जैसे देखते हैं हम लोग कि ये बाद में आएगा बट आई एम जस्ट एडिंग इट ओवर हियर कि हर किसी का एक एक स्वभाव होता है जो त्रिगुण होते हैं सत्वगुण रजोगुण और तमोगुण एवरीबडी हैज अक्वायर्ड दैट एंड अकॉर्डिंग टू दैट ही इज वर्किंग या तो वो तमोगुण में काम करेगा या सत्वगुण में काम करेगा या रजोगुण में काम करेगा तो अर्जुन बीइंग क्षत्रिय वाज लाइक नो पैशनेट तो ऐसा है कि समझो वो बोले मैं जंगल चला जाता हूँ मैं कोई युद्ध नहीं करता लेकिन वहाँ पे उसको कोई उसको भला बुरा बोल दे अरे ये तो वही अर्जुन है जो महाभारत का युद्ध छोड़ के भाग गया था इमिडिएटली ही विल टेक अप वर्ड टू किल दैट पर्सन और ये हमने देखा भी पूरा महाभारत का मतलब पूरा सॉरी भगवद गीता सुनने के बाद जब महाभारत का युद्ध हो रहा था एंड द वॉर वॉज गोइंग ऑन तो वी हैव सीन दैट पास्ट टाइम कि कैसे युधिष्ठिर महाराज और कर्ण का सामना होता है और कर्ण जो है बुरी तरह से युधिष्ठिर महाराज को एकदम परास्त कर देता है इस वेरी इंसल्टेड एकदम ऐसा और वो जो है उसको वहाँ से मतलब सारथी जो है समहाउ ही पुल्स आउट ऑफ दैट तो ये जब अर्जुन को पता चलता है तो अर्जुन की मतलब भागते हुए आता है अरे भैया क्या भैया भैया क्या हो गया तो युधिष्ठिर महाराज सो इंसल्टेड कि वो तुमने तुमने कर्ण को मार दिया अर्जुन बोलता है नहीं बस ये मैंने सुना कि यू आर डिफीटेड यू आर इंसल्टेड तो मैं खाली देखने के लिए आ गया बोलता है धिक्कार है तुम्हारे पे यू आर यूजलेस फेलो तुम छक्के हो और पता नहीं क्या क्या वो तुम ब्रह्मनल्ला है तुम वो जो था वो सही हो तो मतलब युधिष्ठिर महाराज गेट सो एंग्री तुम उसको बिना मारे मेरे पास क्यों आए व्हाई यू हैव यू कम टू मी विदाउट किलिंग हिम उसको पहले मार देना चाहिए था फिर मेरे पास आना चाहिए तो बोलता तुम यूजलेस हो बहुत कुछ बोलते हैं बोलते ये तुम्हारा गांडी भी है बोलता फेंक दो इसको तो तुम्हारा किसी काम का नहीं तो एक्चुअली वी नो कि अर्जुन ने जो है एक प्रण लिया था कि जो भी मेरे गांडीव को बोलेगा
कुछ मैं उसका वध कर दूंगा। तो तुरंत जो था उसने जैसे ही गांडीव को बोला, तुरंत अर्जुन जो है तलवार लेके युधिष्ठिर महाराज को मारने के लिए निकल पड़ता है। तो वी नो दैट समहाउ कृष्णा इंटरवेंस एंड देन इट इज सॉर्टेड आउट। बट ए पर्सन किसी एक शब्द बोलने से जो इतना गुस्सा हो जाता है, तो अपने अपने बड़े भाई को, खुद के बड़े भाई को, रिस्पेक्टेड जो है, एल्डरली है, भ्राता है उनका, उनको मारने के लिए निकल पड़ता है। तो वाई नॉट लेटर ऑन, वो जो बोल रहा है कि मैं संन्यास ले लूंगा और मैं युद्ध नहीं करता, तो लेटर ऑन द सेम पार्टी, दुर्योधन पार्टी, यही बोलेगा अरे ये तो ब्रह्म अल्लाह है, ये तो किसी काम का नहीं है, कायर है, युद्ध छोड़ के भाग गया। तो दैट टाइम ही विल फाइट, बट दैट टाइम इफ ही इज फाइटिंग He will be responsible for the consequences. बोल रहे अभी जो है तो मेरे आदेश में काम कर रहे हो। और जैसे वो भी हम लोग एग्जाम्पल देखा कि जैसे एक मिलिट्री वाला होता है, when he is killing in the war, कई लोगों को मारता है, 50, 100, 200, एंड उसको जितना ज्यादा मारेंगे उतना बड़ा अवार्ड मिलता है। एंड दैट सेम पर्सन when he comes to city और किसी को थप्पड़ भी मार देता है, तो इमिडिएटली पुलिस उसको पकड़ के ले जाती है। Why is that? Because there in the war, वो जो है वो अपने जो seniors हैं, अपने जो commanders हैं, उनके guidance में काम करता है, उनके supervision में काम करता है। But यहाँ पे he is working for his own, तो इसीलिए वहाँ पे उसको award मिलता है, and here he is getting punishment। भगवान कृष्ण यही बोल रहे हैं, अभी जो है तुम मेरे under में काम करो, मैं बोल रहा हूँ इसे तुम युद्ध करो, even if you kill, you will not get any sins। वो हम लोग आगे देखेंगे। But later on, when you will fight, you will be responsible for the consequences. You will get karma, you will get the sin. तो ये जो message है, ये हम लोग को भगवान इस श्लोक में हम लोगों को दे रहे हैं, हम लोग को इसमें बता रहे हैं। और कहते हैं कि प्रभुपाद जी तात्पर्य में भी बहुत अच्छे अच्छे पॉइंट्स बोलते हैं। आई विल जस्ट शेयर दैट क्विकली, इट्स वेरी नाइस, विल रीड कपल ऑफ लाइन्स फ्रॉम दैट। तो यहाँ पे प्रभुपाद जी कहते हैं, द रिनाउंस्ड ऑर्डर ऑफ लाइफ कैन बी एक्सेप्टेड व्हेन वन हैज बीन प्यूरिफाइड बाय द डिस्चार्ज ऑफ प्रिस्क्राइब्ड फॉर्म ऑफ ड्यूटीज व्हिच आर लेड डाउन जस्ट टू प्यूरिफाई द हार्ट्स ऑफ मटेरियलिस्टिक मैन। तो ये हमने लास्ट वीक भी देखा था कि कोई जो है बिना ट्रेनिंग के डायरेक्ट संन्यास नहीं ले सकता, ही हैज टू फॉलो समथिंग। सो दैट्स व्हाई रिनन्सिएशन इज ऑफ नो यूज। और फिर आगे बोलते हैं, there is one nice point which I want to highlight. Just a minute. Here, without purification of heart, sannyas is simply a disturbance to the social order. तो अगर उसका heart शुद्ध नहीं हुआ है, तो he is just a disturbance. और जैसे वो लास्ट टाइम हमने एग्जांपल लिया था, एक पुलिसमैन, ही इज ऑफ क्रिमिनल मेंटेलिटी बट ही वियर्स यूनिफॉर्म ऑफ अ पुलिस, एंड इफ इज आउट इन द सोसाइटी वो क्या करेगा, वो गलत लोगों को ही सपोर्ट करेगा। सो फॉर दैट दैट प्यूरिफिकेशन ऑफ हार्ट इज रिक्वायर्ड, ट्रेनिंग इज रिक्वायर्ड। तो वो यहाँ पे ये कह रहे हैं। एंड लास्ट में प्रभुपाद जी बहुत अच्छा एक जो श्लोक है जो हमने सेकंड चैप्टर में देखा था, स्वल्पम अप्यस्य धर्म से प्रायतो मातो दया, कि अगर हम थोड़ा सा भी धर्म करते हैं तो इवन दैट लिटिल भक्ति वॉट एवर वी हैव डन, इवन इफ इनकम्प्लीट, 100% करना है उसमें से, इवन इफ यू डू 5% और 10%, that is going to save us from the greatest danger. So we have to do our job, even if it is imperfect, that is fine, but we have to do our job instead of doing others job. तो ये जो message है यहाँ पे हम लोग को इस श्लोक में मिलते हैं, and we should not think कि if I stop my work, I can get free, or if I take renunciation, I will get free. तो ये मैसेज हम लोग को इसमें मिलता है। एंड आई विल स्टॉप हियर, एंड इफ देयर इज एनी क्वेश्चंस और कमेंट्स वी कैन टेक दैट ऑन दिस टू वर्सेस।
हरे कृष्ण। हरे कृष्ण। इवन टुडे चार्मी माता जी हैज जॉइंड अस। थैंक यू माता जी, चार्मी माता जी फॉर जॉइनिंग। हरे कृष्ण। हरे कृष्ण प्रभु जी, थैंक यू सो मच। लवली सेशन आफ्टर लॉन्ग। या आफ्टर लॉन्ग टाइम। या यस। या आशीष जी, विजय माता जी, अनुष्का, पूजा, इफ यू हैव एनी क्वेश्चंस और कमेंट्स यू कैन टेक दैट। नहीं पूछते तो आपको सेपरेटली ये डिवोशनल सर्विस और प्योरिफिकेशन ऑफ हार्ट का पूछ ही लिया था। आपको याद है? यस यस यस। प्रभु मेरे डाउट्स क्लैरिफाई हो गए थे। और अंडरस्टैंड स्टिल डिवोशनल सर्विसेज वर्सेस स्पेक्युलेटिव सर्विसेज, वो भी मैं भी पढ़ रहा हूँ आगे। वो कृष्णा बुक में वो काफी अच्छी तरह समझा रहे, क्लैरिफाई हो रहा है। बट या अंडरस्टैंडिंग दैट एंड प्योरिफिकेशन ऑफ हार्ट, ये एक्चुअली बहुत इम्पोर्टेंट चीज है। और टू सस्टेन दैट प्योरिफाइड हार्ट इज ऑल्सो वेरी इम्पोर्टेंट। हम जैसे आपने कभी बताया कि कोई कुछ बोल देता है तो हम थोड़ा रिएक्शन इमीडिएट आ जाता है, तो वो प्योरिफाइड हार्ट को सस्टेन करना आज के कलयुग के जमाने में एक बहुत बड़ा काम है। तो बहुत बड़ा टास्क है, यू नो। और वो रोज की भक्ति से ही आता है। मतलब आई एम ट्राइंग टू लर्न दैट, यू नो, थ्रू दिस एंड थ्रू द कृष्णा बुक ऑल्सो, जो यू नो मैं रेगुलरली पढ़ रहा हूँ। थैंक यू, थैंक यू, फंटास्टिक। तो आशीष जी जो है मतलब काफी अच्छा स्टडी कर रहे हैं। एंड व्हेनेवर ही हैज एनी क्वेश्चन, ही इमीडिएटली सेंड्स मी मैसेज, प्रभु ये क्वेश्चन है मेरा। तो वी कीप ऑन चैटिंग एंड ही इज रियली सिंसियर एंड हैविंग लॉट ऑफ डाउट्स। तो ही इज डूइंग ए नाइस स्टडी। यस माता जी, चरण माता जी। प्रभु जी, कैन यू लाइक गिव अ लिटिल मोर एक्सप्लेनेशन अबाउट प्योरिफिकेशन ऑफ हार्ट? Yeah, I was, thank you, Mataji. Nice. Actually, the about... thing is, I wanted to check with you on one thing, that, you know, when you're a, like, you feel that you're nice to people, you're not bad to people, but when somebody is bad to you, once, twice, you know, you're still not bad to that person, but sometimes, you know, you have to become a little shrewd or rude, or you need to give it back in a particular way, but then that makes you, finally, that also makes you feel bad or not a good person at heart. So, I mean, how do you tackle such situations? I mean, what is the exact meaning of purification of heart in this case? Yeah. So, very nice question Charmi Mataji has asked. See, so we have to do one thing. One, purification of heart. You say, what is purification of heart? Purification of heart is... like we have lot of dirt, we have like kaam, we have like krodh, we have matsar, we have jealousy. So all these six jo shad ripu jo bolte hain shastra mein isko, kaam, krodh, lobh, mad, moha aur matsarya, these six things are biggest enemy of a human being and which keeps him chained down to this material world. Wo usko bhakti mein aage badhne nahi dete, ya usko jo अपना जो गोल ऑफ लाइफ है, हमको मनुष्य जन्म से हम लोग को जो है भक्ति करना है वो कर नहीं देते। वो खाली एनवियसनेस में, ये मेरा है, ये मैं हूँ, तो अहम और ममिति में आदमी वो फंस जाता है पूरी तरह से एंड वो आगे बढ़ नहीं पाता। तो वहाँ पे प्यूरिफिकेशन हम लोग को ये करना है कि एक तो जैसे जो नॉलेज है, नॉलेज हमको लेते रहना है एंड उसका प्रैक्टिकल एप्लीकेशंस जो है we have to parallelly keep going. aisa nahi ki main khali knowledge le lo and if I don't follow, nahi. to we have to follow both things. we have to take knowledge also and we have to practically apply it in our life, and when we do that, so it will keep changing our hearts. and it is not easy, ye itna aasan kaam nahi hai to change our hearts, because not only this past so many years बट सो मेनी लाइफ टाइम, कितने करोड़ों जन्म से हम लोग गलत काम करते आ रहे हैं, तो सडनली चेंज हम लोग नहीं हो सकते। प्रभुपाद जी बहुत अच्छा एग्जाम्पल देते हैं फैन का।
जैसे फैन जो है फुल फास्ट जो है 5 पे घूम रहा है, हम उसको अगर बटन बंद करते हैं तो इट इज सडनली वो ब्रेक मार के वो रुक नहीं जाता, इट टेक्स टाइम, इट हैज गेंड इनर्शिया। तो वैसे ही हम लोग जब भक्ति करना शुरू करते हैं तो स्टिल पीपल थिंक यार सॉरी मैं भक्ति कर रहा हूँ फिर भी मेरे साथ बुरा क्यों हो रहा है, ये मुझे आदमी ऐसा क्यों बोल रहा है, ये ऐसा क्यों हो रहा है, मेरे साथ गलत क्यों हो रहा है। दैट इज बिकॉज यू हैव गेंड सम इनर्शिया, हमने करोड़ों जन्म से जो पाप किए हैं वो सब एक्यूमुलेट हुआ, तो स्लोली स्लोली दैट विल सबसाइड। तो वो एक कॉन्सेप्ट हम लोग को समझना है। और दूसरा जो आस्पेक्ट आपने जो कहा कि समटाइम्स वी हैव टू बी रूड टू अदर्स, सो फॉर दैट वॉट वी हैव टू सी इज इफ या वी कैन बी रूड बट वेदर इट इज गुड फॉर अदर्स। मतलब जैसे एक मदर का एग्जाम्पल लेते हैं, मदर इज ऑलवेज इज ऑलवेज गुड टू हिज चाइल्ड, हमेशा उसका भला सोचती है। तो वो लेकिन वो जब बोलता है मम्मी मम्मी मुझे छोरा चाहिए या मुझे मिर्ची चाहिए, सिविल से नो बेटा नो बेटा, लेकिन वो नहीं मानता, ही इज एडमेंट नहीं मुझे चाहिए, तो एक थप्पड़ भी लगा देती है उसको, शी गेट्स वेरी नहीं उसको, शी इज रूड टू दैट पर्सन, बट दैट इज गुड फॉर दैट चाइल्ड। तो ये हम लोग को समझना है कि कभी कभी वी हैव टू बिहेव लाइक दैट, सो वेदर आई एम बींग सेल्फिश, मैं अपने लिए रूड हो रहा हूँ या उसके भले के लिए रूड हो रहा हूँ। तो इफ वी आर डूइंग, जैसे गुरु भी जो होता है या स्टूडेंट जो जब गलत होता है तो जो गुरु है या उसका जो क्लास टीचर है इमिडिएटली ही चैस्टाइजेस हिम, यू आर रॉन्ग, बट दैट इज नॉट फॉर हिज बेनिफिट, दैट इज फॉर द स्टूडेंट्स बेनिफिट। तो ये आस्पेक्ट हम लोग याद रखते हैं कि समटाइम्स इफ आई हैव टू गेट एंग्री और इफ आई हैव टू गेट रूड, वेदर आई एम सेल्फिश और आई एम लुकिंग फॉर हिज बेनिफिट, तो अगर उसके बेनिफिट के लिए तो इवन दैट चेस्टाइजमेंट और बीइंग रूड इज एब्सोल्युटली करेक्ट, वी कैन डू दैट। हरे कृष्ण, आई होप दैट आंसर्स योर क्वेश्चन। यस प्रभु जी, बट आई हैव लाइक सम फ्यू एग्जांपल्स एंड डिटेल्स व्हिच आई विल पर्सनली व्हाट्सएप यू, ओके, टू अंडरस्टैंड अ लिटिल मोर डिटेलिंग अबाउट दिस। ओके, या मे बी बिकॉज देयर आर लाइक केस टू केस देयर आर डिफरेंट things, so held in different view. Okay. Correct. Yeah. Thank you, Mataji. Thank you. Yeah, Veji Mataji, you have to say something. Hare Krishna, Prabhuji. I had a question. So I really love this example of, you know, everything being a rung in the ladder, you know, there's like one step in the ladder and bhakti. So you can go through Sankhya Yoga also and then, you know, end up in Bhakti Yoga and all of them, you know, reach the top eventually. The question that I had was, you know, it's like sometimes I get confused with the names. So Bhakti Yoga is devotional service, that is very clear. So when you're talking about analytical study or Sankhya Yoga, that's also called Buddhi Yoga, Prabhuji. That's the first question that I had. That's also called Buddhi Yoga. Okay. Now, the yes. other... Okay, Prabhuji. The other question is, you said Bhakti Yoga is of two types. Aroha Pantha and, Aroha Pantha and Avaroha Pantha. Avaroha. So, you know, that also I kind of... It's like bottom up and top to bottom. So that is my understanding. Now, the question that I have here is, so would you call that a classification of Bhakti Yoga? Or is this Aroha Pantha actually a Buddhi Yoga or a Sankhya Yoga? That's correct. Avaroha Pantha is Bhakti Yoga, which is coming top to bottom. And Avaroha Pantha is Gyan Yoga. Okay, Prabhuji, thank you. Thank you very much. Hare Krishna. Again, excellent session, you know, with beautiful examples. So, very nice, Prabhuji. Thank you. Dandavat Pranam. I just wanted to clear a few things over here. Like, you had a very nice question. Because sometimes Karma Yoga
is Prabhupada, like in this shloka, third shloka is saying as devotional service. But if you go to third chapter, Karma Yoga has different meanings than Karma Yoga in Krishna consciousness. So Lord Krishna is using that term in different ways. Like second chapter, he is using Sankhya Yoga as Buddhi Yoga. So analytical study is different and Buddhi Yoga is different. But sometimes he uses the same terminology, and we have to understand in what context he is using that. Like if we say Sankhya Yoga is Buddhi Yoga, why it is Buddhi Yoga? So we can take very nice example, like we are chanting. So we follow four regulative principles: no meat eating, no intoxication, no illicit sex, no gambling. So this has nothing to do with the Bhakti Yoga. But we can say this is a tool to aid our bhakti. So we can say all this as a part of Jnana Yoga or Sankhya Yoga, like this thing to be done, this is to be not to be done. So that helps in our bhakti yoga. So sometimes that classification is there, but I will not get you confused. But later on, as we keep on gradually, we can going through the chapters. It will be slowly, it will be clear to us, like why this chapter is called as Jnana Yoga and why this is called as Karma Yoga and why Bhakti Yoga. So we'll see the classifications, Mataji. Hare Krishna. Okay, Prabhuji. Hare Krishna. Thank you. Thank you. Thank you very much. Anushka, you have to say something. Hare Krishna, Prabhuji. No questions from my side. Great session. Thank you. Prabhuji, if you can talk for 2 minutes. Yeah, no, it's okay. Yeah, tell me. Yeah, now nobody's there. You can talk now. I'm not sure. I mean, it might be a very stupid question also, but yeah. I just wanted to ask you about this. That in Bhagavad Gita, it's written, it's Krishna Bhagwan is the main god. Correct. In my house, we are Vaishnav, so we've always, grown up with Krishna Bhagwan and Srinath ji and everything. And we've also believed in that. But since the beginning, we've also been taught that Shiv Bhagwan is actually very powerful and the main god. But how do you know actually that, you know, he is the main god or Shiv Bhagwan is the main god? And how do you just only believe in Bhagavad Gita? Like, how do you just say that, okay, Bhagavad Gita is the only correct, book where it's written Krishna Bhagwan is the main god, and that's why we need to start believing that he is only the main god. So I'm always struggling with this whole thing, because it's not that I don't believe in him, but sometimes I just feel that, you know, I get a little inquisitive. Why not Lord Brahma? Yeah. It's that Brahma kind of Mahesh. So Krishna Bhagwan is Vishnu Bhagwan. So what about Brahma and Mahesh? Yeah. Very, very nice you have this doubt. And it's very general. So long, you know, though I keep praying Hare Krishna, I do 4 rounds of chanting, 5 rounds of chanting, and I do it very dilse. But then I keep, whenever I go to, ISKCON also at Babulnath, I keep asking this, because sometimes I feel that, is it Krishna Bhagwan? Is it only the universe which is actually doing all of this? It's the only the Brahman, or really is there Krishna? I don't know. I mean, there's belief, but there are these questions in my mind. So I've been really struggling with this since the past 1 month. And this has suddenly come into me. Earlier, there was just basic faith. Like, you know, I've grown up with it. I've been chanting everything, but this has just started coming, because whenever I go to ISKCON, Babulnath, sometimes I see a lot of discrimination amongst poor and rich also, which, you know, had really taken me aback a few months back. But then I again started, you know, like not judging, and started again going back and, you know, going to the temple and everything. So, yeah. Oh, sorry, Mata. Yeah, very nice question. And this is, we can say,
And a query which a general Indian has, who is from this culture. And that's why just being Indian is not sufficient. We need to study our shastras. We need to study our scriptures very thoroughly. Jaise we have taken example of Bhagavad Gita. So Bhagavad Gita is part of Mahabharata. And when Vyasadeva ji wanted to write, he needed he will keep continuously speaking, and somebody will like a stenographer will take the notes from him. So yes. He wanted very intelligent person. So he when he thought, and he said, Ganesha is the most intelligent person. मुझे उनके पास जाना चाहिए. And we know he's very intelligent. He's very super intelligent. वही जब उनको बोला कि पूरा पृथ्वी का 3 चक्कर लगा के जो पहले आएगा उसकी शादी करेंगे, तो कार्तिक जी तो अपना मोर पे निकल गए, बट गणेशा वाज इंटेलिजेंट. तुरंत अपने मम्मी पापा का जो सर्कल किया, बोला सो ही इज वेरी इंटेलिजेंट. तो ही न्यू दैट. तो जब उनको जब कहा गया, तो गणेश जी सेड सॉरी मेरा एक कंडीशन है. व्यास जी बोले क्या? बोले कि आप कहीं पे रुकेंगे, यू विल नॉट स्टॉप एनीवेयर. जहां पे आपने मतलब आपने बोलना बंद किया, मैं पेन रख दूंगा, मैं निकल जाऊंगा. तो व्यास जी सोचने लगे, ये तो बड़ा गड़बड़ वाला आदमी है. तो बोले क्या करें, मुझे अपना संध्या करना है, पूजा करना है, स्नान करना है, तो मैं 24 घंटे इसके साथ नहीं बैठ सकता. तो उन्होंने भी एक कंडीशन रखा. ही सेड यू विल राइट, दैट इज ओके, आई एक्सेप्ट योर कंडीशन. नाउ माय कंडीशन इज यू विल राइट ओनली व्हेन यू अंडरस्टैंड. तो गणेश जी बोले ठीक है, बोला इट इज ओके, मैं जब समझ जाऊंगा तो ही लिखूंगा, और जब तक नहीं समझूंगा उसको नहीं लिखूंगा. बोले ठीक है. तो कभी जब व्यासदेव जी को जाना होता था, तो ही यूज्ड टू पुट्स वेरी कॉम्प्लिकेटेड, कुछ ऐसा श्लोक बोल देते थे. गणेश जी बेचारा अपना सोचे इसका मतलब क्या है, वो अपना जाके नहा धो के आते थे, फ्रेश होके फिर बोलते थे समझे, बोले नहीं, फिर वो उनको एक्सप्लेन करते थे, एंड देन ही यूज्ड टू राइट दैट. तो दैट मीन्स दिस इज द होल पॉइंट टू अंडरस्टैंड कि गणेश हैज अंडरस्टूड भगवद गीता महाभारत वेरी थरली. उसमें उनको कोई ये नहीं था. एंड जब भगवान कृष्ण जब पूरे भगवद गीता में बोलता, अहम सर्वस्य प्रभु मत्त सर्वम प्रवर्ते, मेरे ऊपर तो छोड़ो, मेरे बराबर भी कोई नहीं है. तो दिस पॉइंट वॉज क्लियरली अंडरस्टूड बाय गणेश. तो उनको पता था जब बोल रहे हैं मैं सबसे श्रेष्ठ हूँ, तो इसलिए मैं पॉइंट रेज किया ना कि ही नेवर सेड सॉरी व्हाट यू आर सेइंग इज रॉन्ग, माय फादर महादेव जी इज ग्रेट. तो ऐसा नहीं है. इवन लॉर्ड शिवा अगर हम देखें, तो अगर हम भागवतम देखें, तो उसमें कहा गया है कि वैष्णव नाम यथा शंभु, यानी जितने वैष्णव हैं, जैसे यू आर ऑल्सो फ्रॉम वैष्णव बैकग्राउंड, तो जितने भी पूरे दुनिया में वैष्णव हैं, उन सभी वैष्णवों में जो टॉप मोस्ट वैष्णव हैं वो है भगवान शिव. और अगर हम देखें पद्म पुराण देखें या जितने भी पुराण हैं, बेसिकली इट्स अ डायलॉग बिटवीन लॉर्ड शिवा एंड लॉर्ड पार्वती. तो भगवान शिव जो है पार्वती को ज्ञान दे रहे हैं, उनको बताते हैं. भागवतम के बारे में भी जो बताया है वो शिव जी ने पार्वती जी को बताया. तो काफी जगह पे उनका आपस में होता है डिस्कशन. वो एक जगह पे आई थिंक इन पद्म पुराण वो बोलते हैं आराधना नाम अपि सर्वेशाम विष्णु आराधनम परम, यानी वो कहते हैं कि जितनी भी दुनिया में जितनी भी आराधनाएं हैं, द टाइप ऑफ वर्शिप, उसमें सबसे बेस्ट वर्शिप है आराधना विष्णु आराधनम परम, भगवान विष्णु का आराधना है सबसे टॉप मोस्ट. वो ये नहीं बोलते कि मेरी आराधना करो. भगवान शिव हिमसेल्फ इज टेलिंग हिज वाइफ कि सबसे जो टॉप मोस्ट वर्शिप है दैट इज लॉर्ड विष्णु. फ्रॉम दैट ऑल्सो पुराण वी कैन अंडरस्टैंड कि महादेव जी कभी नहीं बोलते कि मैं सबसे टॉप हूँ. जैसे या नो डाउट ही देवों के देव महादेव, बिकॉज जितने भी दूसरे जो इंद्र हैं, चंद्र है, वायु है, अग्नि है, दे आर नो वेर क्लोज टू लॉर्ड शिवा. भगवान के बाद जो है डायरेक्ट जो शिव जी का पोजिशन आता है इज सुपर ग्रेट, एकदम इज सुपर प्रिंसिपल एंड वाइस प्रिंसिपल. Yes, you can say that principal and vice principal. So he's the second topmost person, but he never says I am equal to Krishna or I am bigger to Krishna. He never says that. So that's okay. Why we can understand. And even Brahma, many people say Brahma ji kyun nahi? Brahma ji ke samne to Krishna aaye hain, to wo bade hone chahiye na. Many people have this doubt. So wo bhi Brahma ji, unka ek Brahma samhita hai. आपने सुना होगा इसका नाम, ब्रह्म संहिता वॉज रिटन बाय लॉर्ड ब्रह्मा.
उनके काफी सारे श्लोक हैं, उसमें वो श्लोक में जो स्टार्टिंग श्लोक ये कहता है ईश्वर परम कृष्ण सच्चिदानंद विग्रह अनादिर आदिर सर्व गोविंद गोविंद सर्व कारण कारणम। तो वो क्या कहते हैं, ब्रह्मा जी खुद बोल रहे हैं ईश्वर, जो ईश्वर यानी कंट्रोलर, जैसे अपने घर में जो है हर कोई जो है अपना ईश्वर होता है, अपना हस्बैंड आया तो ओए भाई ये मत वो मत को, ये हस्बैंड है तो वाइफ को कंट्रोल करता है, बट वो सेम दैट पर्सन व्हेन ही गोस टू ऑफिस उसका मैनेजर उसको कंट्रोल करता है। तो वैसे ही ब्रह्मा जी बोलते हैं ऐसा, अगर टॉप मोस्ट अगर हम लोग देखें जो कंट्रोलर है ईश्वर परमा, वो कौन है, कृष्णा, भगवान कृष्णा इज द टॉप मोस्ट कंट्रोलर, इज द टॉप मोस्ट ईश्वर, ईश्वर परम कृष्ण, और वो सच्चित आनंद विग्रह। यहाँ पे ये भी डाउट क्लियर कर देते हैं हमारा कि दो टाइप के लोग होते हैं, एक जो भगवान को समझते हैं कि कोई रूप नहीं है निराकार है, और दूसरा जो भगवान को मानते हैं कि हाँ ये उनका रूप है एंड ही इज द टॉप मोस्ट। तो ब्रह्मा जी हमारा ये डाउट भी क्लियर करते हैं, सच्चिदानंद विग्रह है वो, ही इज हैविंग अ फॉर्म विच इज फुल ऑफ सत एंड एटर्निटी, चित मीन्स नॉलेज एंड आनंद। तो इन तीनों के वो एक फॉर्म है, वो ही इज ए पर्सन, ही सम एक इनविजिबल शक्ति नहीं है वो ऐसा। तो दिस आर वर्ड्स ऑफ ब्रह्मा जी। और हम लोग देखें शास्त्र में एवरीबडी, व्यास देव जितने भी ऋषि मुनि हैं, शिव जी हैं, ब्रह्मा जी, दे आर ऑल ग्लोरिफाइंग लॉर्ड कृष्णा। So then ब्रह्मा जी के, it means that ब्रह्मा जी didn't come before कृष्णा, कृष्णा भगवान has only created all this. कृष्णा या इज ऑलवेज देयर। अगर उसमें भी देखें, अगर थोड़ा सा और डीप जाए, इफ यू हैव सम टाइम वी कैन टेक, एक्चुअली ब्रह्मा जी कहां से आते हैं आपको पता है? नो, ब्रह्मांड, सो इट्स दैट्स व्हाट, हु क्रिएटेड इट, क्रिएटेड ऑल ऑफ इट। या या नहीं, बट ब्रह्मा जी का भी रचना किसने किया था? भगवान विष्णु ने। You have seen, you must have seen, भगवान विष्णु आराम से सो रहे हैं, उनके नाभि से कमल निकलता है, उस कमल में ब्रह्मा जी बैठे होते हैं, तो वहां पे सृष्टि होता है ब्रह्मा जी का। तो विष्णु इज द फादर ऑफ लॉर्ड कृष्णा, एंड इवन विष्णु इज जस्ट अ स्मॉल पोर्शन ऑफ भगवान कृष्ण, यानी विष्णु जो है, भगवान विष्णु इज ऑल्सो नॉट यू कैन से 100% लॉर्ड। जैसे शास्त्रों में कहा गया है कि देयर आर टोटल 64 क्वालिटीज ओनली विच कृष्णा हैज, नोबडी, इवन विष्णु, लॉर्ड विष्णु हैज 60 क्वालिटीज, वो जो चार गुण है एक्स्ट्रा वो इवन भगवान विष्णु में भी नहीं है। तो वो जो फुल 100% नहीं है वो ब्रह्मा जी की रचना करते हैं, और इसीलिए वो जानते हैं कि मेरे पिता विष्णु हैं, उनके भी जो है आदि जो है वो भगवान कृष्ण, बिकॉज कृष्ण इज ऑलवेज देयर। ये जो रचना है हम लोग जो बोलते हैं क्रिएशन, दैट इज ऑफ दिस मटेरियल वर्ल्ड, जहाँ पे हम लोग अभी रह रहे हैं, पृथ्वी है, नीचे के पाताल लोग हैं, ऊपर के स्वर्ग लोग और ब्रह्म लोग सब हैं। तो दिस इज वन मटेरियल वर्ल्ड विच कम्स इन टू एग्जिस्टेंस, इसका रचना होता है और इसका संहार होता है, विच इज ओनली 25% ऑफ एक्चुअल जो वर्ल्ड है। इसका तीन गुना स्पिरिचुअल वर्ल्ड है जहाँ पे भगवान कृष्ण हमेशा रहते हैं, और इसीलिए वो जानते हैं ये बात कि इवन ब्रह्मा विष्णु जो है जानते हैं कि विष्णु आल्सो कम्स फॉर सम टाइम, वो ये सृष्टि का रचना करते हैं एंड देन ही इज गॉन बैक। सो फ्रॉम देयर वी कैन अंडरस्टैंड, इवन ब्रह्मा नोस, इवन लॉर्ड विष्णु नोस कि कृष्ण भगवान जो है वो आदि है वो, एंड दिस इज ऑल गिवन इन अवर स्क्रिप्चर्स वेरी नाइसली। या गो अहेड माता। या सो बेसिकली यू आर सेइंग कि कृष्ण भगवान हु वाज ऑलरेडी एग्जिस्टिंग, देन केम ब्रह्मा विष्णु महेश, एंड देन अगेन ही टुक अनदर क्रिएशन बर्थ इन ऑन प्लैनेट अर्थ एज लॉर्ड कृष्णा एज अ ह्यूमन फिगर, obviously to teach and to do all the teach, preach and also take the concern everybody ka jo karna tha, mahabharat karna tha, wo famous shlok hai na, paritranaya sadhunam
विनाशाय च दुष्कृताम धर्म संस्थापनाय संभवामि युगे। भगवान कृष्ण बोलते हैं जब भी विनाशों का जो है दुष्कृत जो है राक्षसों का विनाश करने के लिए धर्म की संस्थापना करने के लिए और भक्त पालन करने के लिए मैं हमेशा आता हूँ। सो दैट इज दैट फेमस श्लोक वी नो दैट। तो वो हमेशा जो है वो आते रहते हैं और ऐसा नहीं है कि ही टेक्स बर्थ जैसे दूसरे लोग बर्थ लेते हैं वैसे बर्थ लेते ही जस्ट कम्स बाय हिज ओन। हम लोग जब फोर्थ चैप्टर में हम लोग जाएंगे तो वहां पे देखते हैं वो बोलते हैं आई एम अनबॉर्न आई नेवर टेक बर्थ बट स्टिल आई कम टू टीच द बट ही टुक बर्थ नो नो ही तो टुक बर्थ एंड ही केम नो कृष्ण भगवान वो इट इज जस्ट एंड बोलते ना कि ऐसा लगता है कि टुक बर्थ या बट इट इज नॉट एन नॉर्मल बर्थ लाइक जैसे नॉर्मल ह्यूमन बीइंग का होता वैसा नहीं होता। he comes to his mind, Vasudev's mind, and then from Vasudev's mind, he appears. और वो उनके सामने मतलब ऐसा गर्भ से नहीं आते वो डायरेक्टली उनके सामने प्रकट होते हैं एंड वो भी कैसे फुल चतुर्भुज रूप में आते हैं ये अपने महाभारत में भी देखा होगा और शास्त्र में भी ये लिखा है he came into his full 400 forms पूरा और बोलते हैं कि आपने जो है ये इच्छा किया था तो पिछले तीन जन्मों से मैं आपका जहाँ आप लोग आप दोनों मेरे माता पिता बन रहे हो तो ये जो मेरा लास्ट वाला जन्म है मतलब आप लोगों के साथ जहाँ पे आपका पुत्र बनूंगा तीन बार जो थे मैंने वचन दिया था कि मैं आपका पुत्र बनूंगा तो ये वाला जो है तो वो ये देखते हैं दे फील वेरी हैप्पी वसुदेव एंड देवकी कि बहुत अच्छा मतलब कि ये किया है लेकिन वो डर जाती देवकी माता बोलती कि प्लीज प्लीज आप जो है ऐसा मतलब उसको पता है कंस को कि विष्णु मारने वाला है तो तुम ये रूप मत लो एंड देन ही बिकम्स अ स्मॉल बेबी फॉर्म और फिर वो उनकी गोद में आते हैं वो। सो ये जो एक बहुत से लोगों को मिसकंसेप्शन है कि भगवान जन्म लेते हैं दूसरा जो कुछ लोग हैं बोलते हैं भगवान कृष्ण को मार दिया था दिस इज ऑल्सो टोटली रॉन्ग। भगवान कृष्ण को कोई नहीं मार सकता ही वॉज जस्ट लाइंग एंड एक हंटर था उसने तीर चलाया तीर जो है ऐसा नहीं कि भगवान लग को लगते ही एंड ही फेल देयर एंड डाइड नहीं ऐसा नहीं है कुछ वो इवन तीर लगने के बाद भगवान पहले उसको बुलाते हैं वो जो हंटर था वो बहुत बुरा लगता है कि अरे मैंने ये तो आपके ऊपर तीर चला है बोलते नहीं डोंट वरी ये सब पास्ट टाइम है मेरे जाने का टाइम हो चुका है तो इट इज फॉर टाइम मी टू गो सो यू डोंट वरी इट इज जस्ट अ पार्ट ऑफ माई लीला। सो पहले उसको जो है भगवान वैकुंठ भेजते हैं देन उद्धव जी को बुलाते हैं बोला कि देख उद्धव अभी मेरा टाइम हो गया है मुझे अभी जाना है यहाँ से तो ये है एक लीला जो है मुझे जब भी आता हूँ तो लीला तो भगवान जब आते हैं तो जाना भी होता है इट इज जस्ट अ पार्ट ऑफ लीला सो आई हैव टू वाइंड अप नाउ यू फर्स्ट गो एंड टेल द्वारकावासी जो एक्चुअल जो बेट द्वारका है जो पानी के बीच में थे तो वो जो है मेरे जाते ही डूब जाएगी तो सबसे पहले उनको सबको वहां से निकालो वो इन्फॉर्मेशन वो लेके जाते हैं वो उद्धव जी को इंस्ट्रक्ट करते हैं काफी कुछ है तो ऐसा नहीं है कि बहुत से लोग सोचते हैं अरे भगवान कृष्ण तो जन्म लेते हैं मर जाते हैं दिस इज ऑल ये एक अमोघ लीला प्रभु को जानती है ही इज वेरी फेमस स्पीकर वो बोलते हैं कि एक्चुअली दिस इज इसको क्या बोलते हैं असुर मोहन लीला समथिंग ऐसा कुछ टेक्निकल नाम है जिसमें He does this kind of lila, ये ऐसा कि मतलब उनको बाण लग गया and he died. He purposely does to attract such kind of asuri mentality people, demonic mentality people. और उनको भरोसा हो जा अरे देखा ये भगवान नहीं है करके बट पितामह भीष्म व्यासदेव जी जितने भी ऋषि मुनि हैं they confirm नहीं he is the supreme personality of God. तो इसके लिए we believe in that. ऐसा कुछ नहीं है कि उनको बट क्या होता है कि इफ देयर इज सम ऑथराइज्ड जैसे है तो जैसे प्राइम मिनिस्टर आने वाले हैं ही कैन कम सडनली बट स्टिल देयर इज बीइंग अरेंजमेंट सबको खबर लग जाती है पुलिस वालों को सीबीआई वालों को
just to maintain that etiquette. He is such a great personality coming, so there should be no hurdles, there should be no problem. तो वैसे ही शास्त्रों में वर्णन हो जाता है कि कल की भगवान आने वाले, अभी कल की भगवान का तो अवतार भी नहीं हुआ अभी, और स्टिल 4,27,000 ईयर्स बाकी हैं अभी, बट उनका ऑलरेडी लिखा हुआ है, उनका जितने भी अवतार हैं, चाहे वो बलराम जी हो, बुद्ध हो, बुद्ध का अवतार अभी 2,500 साल पहले हुआ, बट दिस इज रिटन इन भागवतम 5,500 साल पहले उनका भी नाम दिया है, उनका पूरा डिटेल दिया है कहाँ पे आएंगे क्या है. और इसीलिए जो आजकल के जो ये बाबा लोग है, बहुत से वैष्णव लोग बोलते हैं हम भगवान है, हम भगवान है, तो बोले कौन से शास्त्र में तुम्हारा वर्णन बताओ कहाँ पे. This question only right now, and you only said it like yesterday. Yeah. My sister was telling me that there is this one ashram somewhere in Borivali or Goregaon or somewhere, and she's like, everybody is saying that, you know, you should go there and your mannat will get pura, and you know, he is Shiv Bhagwan ka roop, what, like some this thing. And now he's passed away, but still people go there, still people you know, mano him Guruji. Once you take mano him the Guruji, then your all wishes get fulfilled and all. I was like, I'm not coming. She's like, I want to try at least. I was like, you do it, but I'm not coming, I'm not into it. So matlab mata ek kaliyug mein na, actually ye bhi varnan kiya gaya hai ki there will be very pehle hi ये सब नास्तिक लोग ज्यादा होंगे, किसी को भगवान पे विश्वास नहीं, लेकिन ऐसे थोड़े से जो लोग होंगे जो भगवान को मानना चाहते हैं, उनको भटकाने के लिए ऐसे कई हजार लोग ऐसा आ जाएंगे जो बोलेंगे हम भगवान हैं. ऐसा तो अगर कृष्ण भगवान आल्सो इज गोइंग टू कम, उनका अवतार, तो नोबडी विल इजीली बिलीव. या बट उनका वर्णन है ना, जैसे बलराम जी का अवतार हुआ है तो उनका वर्णन है, बुद्ध का अवतार हुआ है तो उनका वर्णन है, कल की आया नहीं है जो आने वाला है उसका भी वर्णन दिया हुआ है. तो और भगवान का भी जो अवतार जो है, जब गर्ग मुनि उनका नामकरण करते हैं तो वहां पे भी अगर आप श्रीमद् भागवतम इफ यू रीड, वहां पे दिया है कि ही इज नॉट एन ऑर्डिनरी पर्सन, ही इज अ सुप्रीम पर्सनालिटी ऑफ गॉड. और ये पहले भी ये तीन युगों में आ चुके हैं, रक्त, श्वेत और पीत वर्ण में. तो ही इज ऑलरेडी, मतलब वो पूरा बताते हैं सब, उनका जो एस्ट्रोलॉजर है वो गर्ग मुनि, वो खुद बताते हैं. So this is all declared. लेकिन suddenly अभी कल को मैं अच्छा क्लास दे रहा हूँ तो कल से मैं बोल दूँ मैं बाबा हूँ, मेरे पास आ जाओ, मैं कृष्णा का अवतार हूँ. That cannot happen. It's all, मतलब ये सब जो, this is all money making gimmick is happening. और कलयुग का ये स्वभाव है, ये everybody is going to do that. ठीक है, तुम भगवान हो तो गोवर्धन पर्वत उठा के दिखाओ, गर्व गोवर्धन छोड़ो, एक छोटा सा चेयर उन्होंने तो छोटे से उंगली के नखून पे उठा था, आप पूरा हाथ में आप 10 मिनट पकड़ के दिखाओ मुझे. He cannot do that. वो खुद अपना टूथेक के लिए डॉक्टर के पास भागता है. भगवान ऐसा नहीं है, भगवान इज ऑल पावरफुल. चाहे वो जब पुत्रा का वध किया था कुछ दिन के थे, दैट टाइम ऑल्सो ही हैड द सेम पावर जो उन्होंने, जब नरसिंह भगवान ने जब हिरण्यकशिपु का जब वध किया था, तो ऐसा डिफरेंस नहीं है कि इनको कुछ याद नहीं है, बाद में इनको याद आएगा. बहुत से लोग बाबा लोग हैं ऐसे कि 40 साल के बाद इनको पता चला ये भगवान है, ऐसा भगवान ऐसा थोड़ी होता है. भगवान ही फ्रॉम द डे वन ही इज भगवान, इज ऑलवेज इज भगवान. ऐसा नहीं कि बाद में शक्ति आएगा ना, इज ऑल कलयुग का जो ये गलत प्रभाव है, एंड पीपल आर मिस यूजिंग इट, विच इज वेरी सैड, बट एनीवे इट्स पार्ट ऑफ कलयुग. बट ऐसा किसी बाबा जो अपना Yes, Mother. Even Sadhguru says that I know my past reincarnation, like, you know, I know everything, who I was in the past. And he says that, you know, he knows his past 5-6 years, what he was and everything. And he says, I was one Rishi Muni, and my mission was to make the Dhyanalinga. And now in this birth, I've already made the Dhyanalinga. And, but still, because the people around me and all, they still need me,
and I'm just helping them to get enlightened, or even if they do 1%, which will make them become a good human or make good karmas. So it's just that I'm there to help them for that. And within few years, if my time comes, I was just wondering how everybody comes to know all this, and how suddenly you become so, like, you become enlightened, and you know, you get to know everything, what you were in the past and now what's going to happen to you, and you suddenly, your energy increases, you can do so much, like, yeah, powerful things. You can be someone, a saintly person, or you can be, but कोई ये बोलता है कि मैं भगवान हूँ तो immediately we should reject. Yeah. Immediately we should, because that is wrong. Yeah, ऐसा हो नहीं सकता. Somebody can God. He can be some saintly person. उसको याद भी हो सकता. I don't know much about him. लेकिन I think अमोघ लीला प्रभु का उनके ऊपर वीडियो है. You can see that about Sadhguru. And he keeps on, जैसे जितने भी जो है जो सेल्फ अक्लेम्ड स्पिरिचुअलिस्ट हैं, तो ही इमीडिएटली पुट्स अ वीडियो ऑन दैट, तो यू कैन सी हिज वीडियो. आई डोंट नो मच अबाउट सद्गुरु, बट या ऑल आई नो इज कि कलयुग में अभी कोई अवतार नहीं. कृष्णा वॉज द लास्ट वन एंड बुद्ध भगवान, एंड इसके बाद अभी सीधा जो है वो कलयुग का अवतार आने वाला है. But that was hidden avatar. It was, you can say, channa avatar bolte hain usko. It is not directly claimed avatar, lekin wo shastron mein indirectly bataya gaya ki Chaitanya Mahaprabhu is Lord Krishna himself. Okay. Wo kuch reasons, he comes for some reasons, and he does his work. He spreads the word. Does he help people when he comes down this time? Yes. Chaitanya Mahaprabhu. आज इतना जो दुनिया में प्रचार हो रहा है, that is only because of Lord Chaitanya. अगर चैतन्य उस टॉपिक में हम लोग जाएंगे तो और दो घंटा निकल जाएगा. But only thing I want to say is, he is none other than Krishna. He is Krishna himself. But this time he came as a devotee to teach how a devotee should behave. Bhagwan ke bhakt ko kaise rehna chahiye. He explained that, how he should be absorbed in the thought of the Lord. And he made everybody, sabko unhone Krishna ka bhakt banaya, bhakti kaise karna hai wo sikhaya. So that was one big, big job. Aur hum log jitne bhi hain, we are followers of Chaitanya Mahaprabhu. Hum log Brahma sampradaya se hain, jaise char authorized sampradaya hain. Brahma, Rudra, श्री और कुमार संप्रदाय. तो वी आर फ्रॉम ब्रह्म संप्रदाय. पर ब्रह्म संप्रदाय में भी आफ्टर चैतन्य देयर इज स्लाइट जो है हम लोग जो है ब्रह्म मध्य गौड़ीय संप्रदाय बोलते हैं हम लोग. सो देयर इज दिस थिंग एंड विच इज ऑल हिज मर्सी. आज इतना जो कृष्ण प्रचार हो रहा है, इतना जो भगवान कृष्ण का नाम हो रहा है, दैट इज ओनली बिकॉज ऑफ लॉर्ड चैतन्य. इवन देयर आर सम अदर, आपको पता होगा, पुष्टि मार्गी वगैरह हैं, तो वो सब कृष्ण के भक्त हैं और वो जो है वल्लभाचार्य जी को मानते. इवन ही वाज फॉलोअर ऑफ लॉर्ड चैतन्य, जो वल्लभाचार्य जी थे. ओके. तो देयर इज सो मच ऑफ एक्सपांस ऑफ भक्ति इन कलयुग. ओके.